कि उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। अली भाई हाय हाय तो फिर उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो हाँ दर बड़ा हो दर बड़ा हो दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। हातम ताई का पोता मौला हुसैन से टाकरा हुआ और बता रहा है कि मेरे दादा के 8 दरवाजे हैं। एक दरवाजे से आता है भीख मिलती है, अगर वो दूसरे दरवाजे पे आ जाए ना तो उसे ना नहीं करते, उसे उधर से भी दे देते हैं। सुभान अल्लाह। वो तीसरे पे भी आए तीसरे से भी दे देते हैं। सुभान अल्लाह। हत्ता के 8 दरवाजों से कोई आए ना तो मेरा दादा हातम ताई उसे 8 दरवाजों से भीख देता है। तो मौला हुसैन ने फरमाया मेरे नाना का एक ही दरवाजा है, लेकिन जो एक दफा लेके आ जाए उसे जिंदगी भर मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। सुभान अल्लाह। कि उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। उनकी चौखट हो तो कासा भी पड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। कहते ने ना अब फला बड़ा बढ़िया गल्लां करदा है यार, वो कहते ने भाई ओदा मालिक बड़ा डाढ़ा। तो शायर लिखते हैं कि ऐसा आका हो तो लाज़िम है गुलामी पे गुरु। ऐसा आका हो तो लाज़िम है गुलामी पे गुरु। ऐसी निस्बत ऐसी निस्बत हो तो फिर बोल बड़ा सजता है। ऐसी निस्बत हो तो फिर बोल
निस्बत हो तो फिर बोल बड़ा सजता है। और ये शेर भट्ट साहब आपके लिए ये शेर के मौला शाह से खुदा जाने सखी महादी तक मौला शाह से खुदा जाने सखी महादी तक गुलशन ज़हरा का हर फूल बड़ा सजता है। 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 ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती, ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती। ये गुलामी कहीं कमतर नहीं होने देती। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। उनका नौकर हो तो शाहों में खड़ा सजता है। दर बड़ा हो तो सवाली भी खड़ा सजता है। कह दीजिए जरा सुभान